महागौरी जी, आपका फ़ोन बज रहा है, कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। महागौरी जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आपसे उनको कुछ ज़रूरी सी बात करना है, इसलिए आपको कॉल बैक कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए महागौरी जी और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। हेलो महागौरी जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल। किसी को आपसे बात करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए।